الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وقال النبي صلى الله عليه وسلم صنفان من أهل النار لم أرهما قوم صبات كأذناب البقر يضربون بها الناس ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يجدن ريحها ولا يدخلن الجنة وَإِنَّ رِيحَهَا لَتُوجَدُ مِنْ مَسِيرَةِ كَذَا وَكَذَا وقال النبي صلى الله عليه وسلم إِنَّ الْإِيمَانَ وَالْحَيَاءَ قُرَنَاءُ جَمِيعًا فَإِذَا رُفِعَ أَحَدُهُمَا رُفِعَ الْآخَرُ أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم بزرگوں عزیز دوستو دینی اسلامی بھائیوں جیسا کہ میں نے گزشتہ جمعے یہ بات عرض کی تھی کہ کچھ ایسی باتیں جن باتوں کو انسان گناہ سمجھ کر کرتے تھے تو کبھی نہ کبھی توبہ کی توفیق ہو جاتی تھی موجودہ زمانے کا جو فتنہ ہے وہ فتنہ یہ ہے کہ گناہ کے گناہ ہونوں کو اور اس کی نفرت کو دل سے نکال کر اس کے جواز پر ہیلے بہانے سے بے ڈھب قسم کے دلائل جمع کر کے لوگوں کو فکری طور پر بھی مرتد کیا جا رہا ہے کہ ظاہری شکل میں تو وہ مسلمان ہے، نام مسلمانوں والا ہے، مذہب کے خانے میں اسلام لکھا ہوا ہے، خاندانی اعتبار سے مسلمان ہے، مسجد میں بھی آ جاتے ہیں، لیکن فکری طور پر وہ مرتد ہو گئے۔ تو دل میں یہ خیال آیا کہ ایسے موضوعات جو کہ قرآن کے مسلمات میں سے ہیں اور اس کا انکار، نص قرآنی کا انکار کرنا ہے، اس کا استہزاء، قرآن کا استہزاء کرنا ہے اور اس کو گناہ نہ سمجھنا، خاتمہ بالخیر نہ ہونے کا خوف ہے، ایسے موضوعات کو ذکر کر دیا جائے تاکہ کم از کم فکری طور پر ارتداد کا دروازہ بند ہو جائے اور پھر اللہ رب العالمین جب کبھی توفیق دے توبہ کی تو توبہ کر لیں گے۔ اگر اس کو گناہ نہیں سمجھیں گے تو اس کے نتیجے میں توبہ کی توفیق بھی نہیں ملے گی۔ ان موضوعات میں ایک موضوع گزشتہ جمعہ عرض کیا جس کا نام تھا داڑھی کی شرعی حیثیت، مختلف پہلوؤں سے اس کی کسی قدر وضاحت کرنے کی کوشش کی گئی۔ آج جس موضوع کا انتخاب کیا گیا ہے موجودہ
روشن خیالی کے فلسفے کے اندر بہت زیادہ آکورڈ مضمون ہے, بہت زیادہ فنڈامنٹلسٹ خیالات کے لوگوں کا موضوع ہے, لیکن یہ قرآن کا حسن انتخاب ہے, اس لیے اس کا اس جمعے کو انتخاب کیا گیا کہ آپ کے سامنے یہ بتلایا جائے کہ پردے کی شرعی حیثیت کیا ہے اور قرآن نے کہاں کہاں کس انداز سے پردے کا حکم دیا ہے. ایسے لوگ بھی پیدا ہو گئے کہ جو باضابطہ طور پر کہتے ہیں کہ اللہ نے اور اللہ کے رسول نے کہیں پردے کا حکم ذکر ہی نہیں کیا, اور یہ مولویوں کی اختراع ہے, یہ دینی ذہن رکھنے والوں کی اختراع ہے, اور یہ تمام باتیں ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہیں. تو آج ہم آپ کے سامنے یہ عرض کرنے کی کوشش کریں گے کہ آیا یہ ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہیں یا ترقی کی بلندیوں کے چھونے کی سیڑھیاں ہیں, یہ حسن معاشرت ہے یا سوء معاشرت ہے, یہ ذمہ داروں کی ذمہ داری کا احساس دلانا ہے یا ذمہ داروں کو ذمہ داری کی ذمہ داری سے ہٹا کر پستیوں کے راستے پر نہ صرف ڈالنا بلکہ پستیوں کی گہرائی میں پہنچا دینا ہے, یہ عنوان ہے. سب سے پہلے میں آپ کے سامنے قرآن کریم کی آیت جو پڑھی اس کا ترجمہ کروں گا, اس کے بعد جو حدیث پڑھی اس کا ترجمہ کروں گا, اور اس کے بعد میں ایک تاریخی پس منظر قرآن کی روشنی میں بیان کروں گا, تو پھر خود بخود آپ انتخاب کر پائیں گے اور اس بات کو سمجھ پائیں گے کہ یہ بات مولوی کی ہے, انصاف کے قریب ہے, حکمت کا تقاضا ہے یا سراسر جہالت اور گمراہی. فیصلہ آپ کو کرنا ہے. میں صرف مختلف آیات کو کوٹ کروں گا اور مختلف احادیث کو کوٹ کروں گا, مختلف تجزیے آپ کے سامنے پیش کروں گا, اس کے بعد فیصلہ آپ کو کرنا ہے. کیونکہ اللہ میاں نے بھی کہہ دیا ہے من شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر, کہ حق اور باطل کھل چکا ہے, اب رلا ملا نہیں. ایمان کی حالت میں جینا چاہتے ہو جی لو, کفر کی حالت میں جینا چاہتے ہو جی لو, کوئی زور زبردستی نہیں. تو سب سے پہلے میں نے قرآن کریم کی جو آیت پڑھی اس میں اللہ رب العالمین ارشاد فرما رہے ہیں کہ اے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اپنی بیویوں کو اور اپنی بیٹیوں کو مسلمان عورتوں کو یہ حکم فرما دیجئے کہ اپنی چادروں کو ذرا سا آگے کی طرف سرکا لو. اور یہ کیوں کرو؟ ذالک ادنا ان یعرفن فلا یؤذین, تاکہ یہ بات سمجھ میں آ جائے کہ یہ باحیا باکردار آزاد بلند اخلاق اور معاشرے کے ذمہ دار خاندان کی ذمہ دار فرد ہے تو لوگ اسے چھیڑ چھاڑ نہ کریں. اس کے بعد جو میں نے آیت پڑھی اس کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دو گروہ جن کو ابھی ہم نے دیکھا نہیں, یعنی گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ گروہ پیدا نہیں ہوئے تھے. لم اراہما کا مطلب یہ ہے من اہل النار, یہ جہنمی. ایک گروہ کے بارے میں فرمایا قوم صبات, ایک قوم ایسی ہے کہ ان کے ہاتھ کے اندر کوڑے, کاذناب البقر, جیسا کہ ان گائے کی دمیں ہوتی ہیں, یضربون بها الناس, لوگوں کو اس سے مارتے پھرتے ہیں. اب اس کے اندر ساری ظلم و زیادتی کی صورتیں آ جائیں گی, اور ہر وہ صورت جس کے اندر ظالم مظلوم پر ظلم کر رہا ہے, چاہے اقتدار کے نشے میں کر رہا ہو, چاہے دولت کے نشے میں کر رہا ہو, چاہے قدرت کے نشے میں کر رہا ہو یا کسی اور سبب سے کر رہا ہو اور اس میں اذیت دے رہا ہو, یہ ساری صورتیں اس میں آ جائیں گی. اور دوسری قسم نساء کاسیات, عورتیں ہیں, پہنی بھی تو لباس ہیں,
लेकिन लिबास की सूरतें ऐसी हैं आरियात, तो नंगी मालूम होती है। इंशाअल्लाह अगले जुमे को लिबास की शरी हैसियत पे कुछ रोशनी डालूंगा, क्योंकि ये ऐसे मौजूआत हैं जिसमें इफराद और तफरीद की अजीब सूरत पेश आ गई, और जो पर्दा नहीं कर रहा वो अजीब बातें कर रहा है, जो पर्दा कर रहा है वो इतनी किस्में पैदा कर दी कि लोग कह रहे हैं अगर ये पर्दा है तो अल्लाह माफ, हम नहीं पर्दा करते। इसी तरह लिबास के सिलसिले में कि पगड़ी बांधोगे तो मुसलमान हुए तुम, इतना लंबा झुब्बा पहनोगे तो मुसलमान हुए, ये अलग मौजू है, फिर किसी मौके पर अर्ज करेंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लिबास क्या था, लिबास की शरीय हैसियत क्या है, आया इस्लाम जो है छोटी छोटी चीजों या आउटलाइन देके कहता है जो चाहे पहनो, ये समझने की बातें। तो मैं अर्ज कर रहा था कि औरतों के बारे में फरमाने निसाउन कासियातुन आरियातुन मुमीलातुन माइलातुन, औरतें हैं कपड़े पहनी हुई नंगी मालूम हो रही, मुमीलातुन वो खुद जो है हाल ये है कि लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जे कर रही हैं, माइलातुन उस जमाने में तसव्वुर नहीं था, अब बहुत आसान है, एसएमएस ने और आसान कर दिया और नेट ने और आसान कर दिया और जो दुनिया के माशरे में हो रहा है वो सब चीजें ओपन हो गई, लिहाजा उसकी एग्जाम्पल की जरूरत नहीं। मैं कहता हूं दाई के लिए इस वक्त दावत देना इंतहाई आसान है, हर चीज की एग्जाम्पल्स मौजूद है, पहले किसी मुसन्निफ ने लिखा ऐसा होगा, अब हो रहा है, घर उजड़ रहे हैं। तो लिहाजा मुमीलातुन खुद वो माइल हो रही, किस लोगों को माइल कर रही है, माइलातुन और खुद किसी की तरफ माइल हो रही, बीवी किसी की है दोस्त किसी की, वफा का अहद किसी से किया और वफादारी किसी से कर रही, रुउसुहुन्ना कअस्निमतिल बुख्तिल माइला, हेयर स्टाइल ऐसा बनाया हुआ है जैसा कि बुख्ती ऊंट के कोहान जो ऐसे झुक रहे होते हैं, ऐसा हेयर स्टाइल है, बॉय कट बनाया हुआ है या जूड़ा बनाया हुआ है या इस तरह का हेयर स्टाइल बनाया हुआ है, आजकल हेयर स्टाइल की जो किस्में हैं आप मुझे बताने की जरूरत नहीं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ये जमाना आने वाला है, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मगीबात में से एक किस्म, और फिर फरमाते हैं इन बदकिस्मतों के लिए क्या है, ला यदखुलनल जन्ना, जन्नत में दाखिल नहीं होंगे। ये लफ्ज अगर एक वफादार शौहर सुने, वफादार भाई सुने, वफादार बेटा सुने, वफादार वालिद सुने तो लरस जाएगा कि ये जो तुम्हारा पेपर है इस पेपर के अंदर कामयाब जो होगा वही जन्नत में जाएगा, आज तुम जिसकी नाज बर्दारी कर रहे हो, जिसके बगैर तुम्हें करार नहीं आ रहा, जिसके दीदार के बगैर तुम्हारा निवाला हजम नहीं हो रहा, तुमने कभी सोचा, ला यदखुलनल जन्ना, ये जन्नत में दाखिल नहीं हो। सिर्फ यही नहीं कि जन्नत में दाखिल नहीं होंगी, वला यजिदन रिहाहा, जन्नत की खुशबू भी सूंघ नहीं पाएंगे। हदीस शरीफ में आता है अगला टुकड़ा है जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए लतू जदू रिहुहा मिन मसीरति कदा व कदा, कि जन्नत की खुशबू इतनी दूर इतनी इतनी दूर से, यानी आप यूं समझिए कि अगर अल्लाह रब के रसूल यूं फरमाते 1000 किलोमीटर से 10000 किलोमीटर से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा सामे के ऊपर छोड़ दिया कि तुम जितने बौद का अंदाजा लगा सकते हो 500 साल या 5000 साल की मसाफत का भी तसव्वुर करो तो वहां से इसकी खुशबू आती है, लेकिन ऐसी औरतों को यह खुशबू मिलेगी भी। ये तो हदीस का एक तर्जुमा हो गया। दूसरी हदीस जो मैंने पढ़ी ये अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह तआला उसके रावी हैं और शुएबुल ईमान के अंदर बेहकी ने रिवायत की है, वो फरमाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए इन्नल ईमान वल हया कुरनाउ जमीअन, कि ईमान और हयादारी ये दोनों जुड़वा बहन भाई हैं। फ़इदा रुफ़ी अहदुहुमा, इनमें से कोई एक चीज नीचे कर लो, इनमें से कोई एक चीज अगर उड़ जाती है तो याद रखो दूसरी खुद ब खुद निकल जाएगी। ये तो हदीस का तर्जुमा हो गया। इसके बाद कुरान की रोशनी में एक बात मैं अर्ज कर दूं
और हर आदमी इस बात को जानता है कि इस कायनात को बनाया अल्लाह पाक ने, ये बिल्कुल मुसल्लमात में से है। जो मंतिक फलसफा जानते हो कहते एक सुगरा होता है एक कुबरा होता है, सुगरा कुबरा मुसल्लमात में से हो गए तो नतीजा आ जाएगा, तो ये मुसल्लमात में से है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस कायनात को बनाया। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस कायनात के अंदर तीन चीजें पैदा फरमाई, एक का नाम था हजरत आदम अलैहिस्सलाम, एक का नाम था हजरत अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम और एक का नाम था इबलीस। अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाते हैं फरिश्तों को खिताब करके, इन्नी जाइलुन फिल अर्दी खलीफा, कि मैंने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा इसलिए किया है कि मैं अपनी जमीन के ऊपर अपना निजाम देखना चाहता हूं और निजाम के लिए एक इंसानों में एक खलीफा मुकर्रर करना चाहता हूं, और वो खलीफा अव्वल हजरत आदम अलैहिस्सलाम है और ये सिलसिला क़यामत तक अंबिया अलैहिस्सलाम का सिलसिला मोहम्मद रबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ख़त्म हो जाएगा और फिर उनके वारिसीन के अंदर विरासत का सिलसिला चलेगा। यहां पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का जिक्र फरमाया और उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानों को कयामत तक के लिए, बनी आदम को कयामत तक के लिए बता दिया कि दुनिया के अंदर तुमको जो भेजा जा रहा है उस भेजने के अंदर तुम्हारा मुकाबला मुस्तकिल रहेगा एक ऐसे दुश्मन से जो अजली भी है अबदी भी है, और उसका एक प्रैक्टिकल करवा दिया गया और कह दिया गया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इबलीस से कहा तुम आदम को सिजदा करो, गोया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम और इंसानों को बुलंदियों का ताज बनाया, तकरीम का ताज बनाया और बाकी सारी मखलूकात को उसके जेरे नगी कर दिया और कहा सिजदा करो। अब यहां से जो है दुश्मनी का आगाज हुआ, उसने कहा मैं सिजदा नहीं करूंगा, और यहां से अकल और नकल का मुकाबला शुरू हो गया कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्मों के ऊपर चल रहे हैं, वहां अकल नहीं मान रहे और शैतान अकल पे चल रहा है, अल्लाह का हुक्म नहीं मान रहा। पहले लॉजिकली दलील देने वाला इबलीस है, उसने कहा खलकतनी मिन नार व खलकतहु मिन तीन, कि आपने मुझे आग से पैदा किया और आदम को आपने मिट्टी से पैदा किया, आग अफजल मिट्टी मफजूल, अफजल मफजूल को कैसे सिजदा कर सकती है। बाज़ाहिर बड़ी लॉजिकली और बड़ी टेक्निकली दलील थी, इसको सुनने के बाद आदमी कहता है वेरी गुड, बहुत जबरदस्त, उसने मुतासिर कर दिया। लेकिन जैसे ही अकल के ऊपर से पर्दा हटता है तो बात समझ में आ जाती है कि मिट्टी भी मखलूक है, आग भी मखलूक है, खालिक जो है वो अल्लाह है, तो खालिक अफजल हुआ। मखलूक का जब खालिक से मुकाबला होगा तो सारी मखलूक बराबर, तो जब खालिक ने हुक्म दिया तो अब मखलूक आपस में मुकाबला नहीं कर सकती, आपस में एक दूसरे को नाप नहीं सकती, तो लिहाजा उसके लिए फैसला कर दिया गया कि तुम इंसानों के दुश्मन। अब यहां पर इसने अपनी कार्रवाई शुरू की, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि सारे मुसल्लमात हैं तो आपको फिर बातें समझ में आ जाएंगी, आखिर में जो अर्ज करनी है तो आपको समझ में आ जाएगा कि अगर कॉमन सेंस यूज किया जाएगा तो बात बिल्कुल वाजे हो जाएगी, अकली दलीलों की नकली दलीलों की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। अब इबलीस आया और आने के बाद जो है इसने अपनी दुश्मनी का ऐलान करना है, और ऐलान करने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन को बतलाना है कि मुझे जो है टाइम चाहिए, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन से उसने कहा मुझे इतना टाइम दे दीजिए इला यौमी युबअथून के बास बादल मौत तक मैं इंसान को बहका सकूं। यानी इसने ऐसी दुश्मनी का ऐलान किया कि अगर दुनिया के पेट में ये बच के चला गया तो जमीन के पेट में जाने के बाद और जमीन से पेट के निकलने के बाद भी मैं इसको न छोड़ूं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एहसान फरमाया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि तुमको मौका हासिल है जब तक कि मौत का जाम किसी बंदे से टकराता नहीं, उस वक्त तक तुम अपनी कार्रवाई करो और कयामत तक के लिए अपनी कार्रवाई करते रहो।
इसके बाद फिर ये बंदा मेरे हिफाजत में आ गया, और वैसे भी हिफाजत में है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कह दिया कि मेरे बरगुजीदा बंदे जो होंगे उनके ऊपर तुम्हारा जोर नहीं चल सकेगा। अब ये दुश्मनी का ऐलान किया, और साथ साथ इसने कहा कि परवरदिगार आलम लउज़िल्लन्नहुम, मैं इनको बहकाऊंगा, वला उमन्नियन्नहुम, इनके दिलों के अंदर ऐसे ऐसे तमन्नाएं पैदा करूंगा, उम्मीदें दिलाऊंगा, वज़य्यर लहुमुश शैतानु मा कानू यअमलून, उनके बुरे आमाल भी जो मुज़य्यन करके उनके सामने पेश करूंगा, और उनके दिमाग में ऐसी ऐसी लॉजिक पेश करूंगा वो कहेंगे हाँ बिल्कुल सही, हम गुनाह नहीं कर रहे। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के दरबार में कार्रवाई हो रही है। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की सरिश्त के अंदर जो चीज़ें डाली हुई थी वो जानते थे कि मेरे बंदे की सरिश्त में मैंने क्या क्या चीज़ें डाली। तो इनके सरिश्त के अंदर डाला था उनसियत, और पाकीज़ा उनसियत के लिए जरिया था बीवी। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पसली से औरत को पैदा फरमाया, और जो अम्मा हव्वा है, और अम्मा हव्वा को पैदा फरमाने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि औरत और मर्द की जो दो सिन्फें हैं, इन सिन्फों के अंदर आपस में जो मुताबकत है वो क्या है, सुनो, वमिन आयातिही अन खलक लकुम मिन अनफुसिकुम अज़्वाजा, कि तुम्हारे अंदर से हमने औरत को पैदा किया, तुम्हारी बीवी को पैदा किया, नंबर एक लितस्कुनु इलैहा, ताकि तुम्हारे लिए सुकून का सामान बने, وجعل بينكم مودة ورحمة, तुम्हारे दिल के अंदर और उसके दिल में तुम्हारी मोहब्बत रखी और तुम्हारी हमदर्दी रखी। तो मालूम यह हुआ दुनिया में आने से पहले पहले इंसान और इंसान के अंदर से एक सिर्फ मर्द एक सिर्फ औरत, इनमें एक दूसरे के अंदर तबीई मैलान रखा गया। अल्लाह जानते हैं कि मैंने अपने बंदों बंदियों को जो पैदा किया है इनमें आपस में किस किस्म का रابطہ होना चाहिए। उसके बाद इबलीस के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया इन शैतान लकुम अदुवन फत्तखिदुहु अदुवा, कि देखो इबलीस तुम्हारा दुश्मन है और तुम इसको दुश्मन बना के रखना, कभी भी इसके से दोस्ती की तवक्को मत रखना, ये हर वक्त इससे होशियार रहना वरना ये तुम पर हमला कर देगा। अब ये जो है पूरा एक सिनेरियो तैयार हुआ खालिक कायनात के दरबार में। उसके बाद इबलीस को करार नहीं आया, इबलीस आया, और आने के बाद यहां पर आप देखिए गौर तलब बात यह है कि इबलीस हजरत आदम अलैहिस्सलाम को बहकाने आया, काम बन नहीं सका, तो इबलीस ने हजरत अम्मा हव्वा के जरिए से कार्रवाई की। तो मालूम यह हुआ कि शैतान के जालों के अंदर, शैतान की चालों के अंदर बेहतरीन चाल औरत का इस्तेमाल है। ये खालिक कायनात के दरबार में हो रहा है। हज़रत अम्मा को हव्वा को बताया, और बताने के बाद वो जो कुछ कहा गया था ला तक़रबा हादी शजरा, इस दरख्त के करीब मत जाना, फ़अकला मिन्हुमा, और उन्होंने वो खा मिन हादी शजरा, उससे खा लिया। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद ये हुआ कि शैतान ने हमारे अब्बा जान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हमारी अम्मा जान हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम, इन दोनों के लिबास को ना सिर्फ उतारा बल्कि उनके सुकून के मकान से, ये तकवीनी मामला है, सुकून से मकान से उतार कर दुनिया में ले गए। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या फरमा रहे हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमा रहे हैं कुल नहबितु मिन्हा जमीआ, तुम सब अब जमीन पे चले जाओ, जमीन पे चले जाओ, लेकिन ये मत भूलना कि हमने तुमको शुत्रे बेमुहार भेज दिया है, फइम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन, हमारा तुम्हारा यानी अर्श का फर्श से राबता रहेगा हिदायत के जरिए से। और दुनिया की मिसाल समझाने के लिए सैटेलाइट का सिस्टम सामने रखिए कि सैटेलाइट के जरिए से मैसेजेस जा रहे हैं, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि हमारा तुम्हारा राबता जमीन के ऊपर रहेगा वही के जरिए से, और फरमाया फइम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन,
कि हमारी तरफ से कोई हिदायत आए, कोई रहनुमाई आए, तो अब सुन लो कि तुम्हारी सरिश के अंदर अलहमहा फजूरहा व तकवाहा, फिस्क को फजूर का मादा भी रखा है और हिदायत का मादा भी रखा हुआ है, हक को कबूल करने का मादा भी रखा हुआ है, तो अब तुम दो गिरोहों में तकसीम हो जाओगे। फमन तबिया हुदाया फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, मेरी हिदायत पर जो अमल करेंगे उनको इनामात ये मिलेंगे, वो जन्नत में जाएंगे, उनको कोई गम नहीं होगा, उनको कोई खौफ नहीं होगा। और उसके बाद दूसरा गिरोह वल्लज़ीना कफरू वकज़्ज़बू बिआयातिना, जो मेरे इंकार करेंगे, मेरी निशानियों का इंकार करेंगे, मेरे अहकामात का इंकार करेंगे, मेरी आयात का इंकार करेंगे, तो उनके लिए फैसला उलाइका असहाबुन्नार हुम फिया खालिदून। गोया कि ये पूरा फॉर्मेट तैयार करके आप यूं समझ लीजिए कि कंप्यूटर के अंदर आप जो सॉफ्टवेयर डालेंगे वही सॉफ्टवेयर वही काम करेगा। अब आप उसके अंदर आपने उसमें डाला सिर्फ और सिर्फ ऑडिट का निजाम, मसलन अकाउंटिंग डाली, और अब आप उससे चाह रहे कि उससे आपके बिल्डिंग का स्ट्रक्चर ये सब बन जाए, तो क्या वो कंप्यूटर आंसर करेगा? नहीं करेगा। तो परवरदिगार आलम ने इस इंसान के अंदर जो सॉफ्टवेयर डाला, जो प्रोग्राम डाला, एक प्रोग्राम का नाम है हक तकवा और दूसरे प्रोग्राम का नाम है नाफरमानी और फिस्क फुजूर। और फिर उसके बाद इस प्रोग्राम के अंदर वायरस और क्रप्ट जो कर देगा इस प्रोग्राम को, उसका नाम है इबलीस। ये अल्लाह ने पहले बता दिया। आज दुनिया के अंदर कंप्यूटर प्रोग्राम्स लोड किया जाता है, उसके बाद डॉक्टर सुलेमान एंटरवायरस और फला फला डाला जाता है ताकि जो है उसको जो है करप्ट ना करे, सारा जो डेटा है उसको डिस्टर्ब ना कर दे। तो परवरदिगार आलम ने बता दिया कि तुम्हारा वायरस तुम्हारे जो हक के प्रोग्राम को डिस्टर्ब कर सकता है, करप्ट कर सकता है, वो इबलीस और इबलीसी ताकतें। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये बता दिया कि अल्लाहु वलीयुल लज़ीना आमनू युख्रिजुहुम मिनल ज़ुलुमाति इलन नूर, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मुत्तकीन के दोस्त होते हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन मुत्तकीन को गुमराही से निकालते हैं और हिदायत के रास्ते पर डालते हैं। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमा दिया औलिया अश्शैतान, ये शैतान के जो दोस्त होंगे उनका काम ये होगा कि तुम्हारे हक के प्रोग्राम को करप्ट करके तुम्हारे बातिल के प्रोग्राम को एक्टिव कर देंगे। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बता दिया। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमा दिया इन औलियाउहु इल्लल मुत्तकून, के दुनिया के अंदर जो फमन तबिया हुदाया फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून होंगे वो अल्लाह के दोस्त होंगे। यानी दोनों साइड से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बता दिया। अब ये दुनिया का सेटअप तैयार हो रहा है, ये जहन में रखिएगा, ताकि आपको कुरान की रोशनी में अल्लाह के अहकामात बिल्कुल वाज़े तौर पे समझ में आ जाएं। और इस वक्त जो मुख्तलिफ किस्म के इबलीस और इबलीस की तागुती ताकतें जो तकवे के प्रोग्राम को करप्ट करना चाहती हैं और शर के प्रोग्राम को एक्टिव करना चाहती हैं, हम एंटीवायरस डालकर उस प्रोग्राम को करप्ट कर दें, शर का प्रोग्राम, और फिक्री इर्तिदाद से हम बाहर निकल आए, तो अल्लाह की जात से उम्मीद है कि अमली इर्तिदाद से भी बाहर आ जाएंगे। क्योंकि इंसान जो है जहनी, तो अल्लामा इब्ने खुल्दून रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जहनी तौर पे जो गुलामी है वो जिस्मानी गुलामी से ज्यादा खतरनाक है। तो अब यहां तक बात समझ में आई। दुनिया के अंदर भेजा गया, दुनिया के अंदर भेजने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानों को फ्री हैंड दिया और कहा वलकुम फिल अर्दी मुस्तकर व मताउन इला हीन, कि तुमको जो है यहां पर हमने बिल्कुल फ्री हैंड नहीं दी दिया कि सारी जिंदगी तुम्हें यहां रहना है, बल्कि लिमिटेशन रखी है कि तुम्हारी लिमिट किसी जमाने में लिमिट 100 साल, 1000 साल और किसी जमाने में 65 साल, 70 साल। वलकुम फिल अर्दी मुस्तकर, तुम्हें जो है जमीन के अंदर एक लिमिट में रहना है, वह मताउन इला हीन, और एक लिमिट तक इस जमीन की चीजों से तुम्हें इस्तेफादा करना है। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दुनिया का सेटअप बनाया। दुनिया का सेटअप बनाने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस सेटअप को चलाने के लिए, जाहिर सी बात है प्रोग्राम आप लोड करेंगे तो लोड करने के लिए जरूरी यह है कि आपके पास हार्ड डिस्क हो। अगर हार्ड डिस्क नहीं होगी आपका प्रोग्राम लोड ही नहीं होगा। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हार्ड डिस्क रखी अकल की सूरत के अंदर, और अकल जो है
उसको कहा कि तुम इसको इस्तेमाल करो। तो अब इंसानों ने इस अकल को इस्तेमाल करना शुरू किया। कुछ पागल ऐसे वजूद में आए कि वो कहने लगे कि हम बंदर थे और बंदर से जो है हम इंसान बने। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इससे बड़ा पागल कोई नहीं होगा। लोग उसको साइंटिस्ट कहते हैं, अल्लाह जो कह रहे हैं वो नहीं, वो अल्लाह के अलावा दूसरी चीज़ें मान रहे हैं, और वो साइंस की किताबें पढ़ाई जा रही मुसलमानों माशरे के अंदर, और मुसलमानों को अभी तक एहसास नहीं हुआ कि हम किस गुलामी में जा रहे हैं। हमें कभी अपनी आज़ाद फिक्र के साथ भी अपना निज़ाम सिलेबस डिज़ाइन करना चाहिए, और साइंस को इस्लाम के लिबास में लाना चाहिए। बहरहाल, तो बात यह अर्ज कर रहा था कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस इंसान को भेजा, और भेजने के बाद तमाम चीज़ें बता दी कि तुम्हारे ये प्रॉब्लम्स होंगे, ये प्रॉब्लम्स होंगे, ये प्रॉब्लम्स होंगे, और जो प्रॉब्लम्स तुम ज़ाहिरी दुनिया के अंदर समझना चाहोगे तो उसके लिए हमने अकल दे दी, आँख दे दी, शऊर दे दिया, और जो इससे ऊपर की बातें होंगी उसके लिए हमने वही का सिलसिला शुरू कर दिया। अब इंसानों ने अपनी कार्रवाई शुरू की। आदम अलैहिस्सलाम से पहले कह दिया कि वो बंदर थे। अच्छा, अब औरत के बारे में, औरत के बारे में कह दिया गया कि फ्रांस के पुराने फलसफी कहते थे कि औरत के अंदर आधी रूह है। जब औरत में आधी रूह है तो जाहिर सी बात है वो आधे आधे काम करेगी, लिहाजा फसाद की जड़ यही है। चाइना के पुराने फलसफियों ने कह दिया कि शैतान की रूह इस औरत के अंदर है, यही वजह है कि वो फसाद की जड़ है। यहूदियों ने औरत को जो मुख्तलिफ शक्लों में बनाया, हत्ता के एक सूरत यहां तक पेश आ गई कि यहूदियों ने जो अय्याम, जो तबीई फितरी मसाइल हैं, उसमें औरत को घर से निकाल दिया, और घर से निकालने के बाद उन्होंने ये किया कि औरत को कहा कि ना तुम्हें बर्तन मिलेगा, ना तुम्हारे हमारी प्लेटें इस्तेमाल कर सकती हो, ना हमारे घर में रह सकती हो, ना इंसानों वाला बर्ताव तुम्हारे साथ किया जाए। ईसाइयों ने कहा कि औरत अल्लाह की मार्फत में रुकावट है, औरत जो है फलाँ है फलाँ है फलाँ है, और औरत इंसान भी है नहीं। और बाकायदा आज भी पुरानी किताबों के अंदर लिखा हुआ है कि औरत जो है चुड़ैल है, और औरत ड्रैकोला, और औरत जो है खून की प्यासी चीज़ों, मुख्तलिफ तसव्वुरात पेश किए गए। फिर ये इसलिए बता रहा हूँ, विदित दिया तत्तबय्युल अशियाउ, कोई अच्छाई और बुराई सामने होगी तो किसी की अच्छाई समझ में आएगी, किसी की बुराई समझ में आएगी। अब ये हाल हो गया औरत बेचारी का, और अभी भी उसको बेवकूफ बनाया जा रहा इस्लाम से हटाकर। इसके बाद इस औरत का सफर शुरू हुआ, और उन्हें यहां तक नौबत आ गई कि पुरानी रोमतुल कुबरा जो ईसाइयों की बड़ी सल्तनत थी, वहां औरत के गले में इस तरह रस्सी डाली जाती थी जैसे जानवर के गले में रस्सी डाली जाती, और मामूली मामूली बात पर उसको ज़िबह कर दिया जाता था। और अल्लाह के हुजूर अगर अल्लाह की मार्फत हासिल करनी है तो औरत से ताल्लुक खत्म करना पड़ेगा, ना शादी, ना ब्याह, ना कुछ वगैरह वगैरह। इसके बाद हिंदुइज्म के अंदर औरत का हाल यह था कि औरत बेचारी ऐसी पगली चीज थी कि अगर शौहर मर जाए तो औरत को अपने शौहर के साथ सती कर दिया जाता। आज भी नेट पर जाके देखिए, अभी इस 1400 साल बाद भी ऐसे बास कबाइल मौजूद हैं कि आज भी औरत को सती किया जा रहा है, यानी जिंदा मियाँ के साथ जला दिया जाता है, और अगर जिंदा बच भी गई तो जिंदा बचने के नतीजे में उसको ऐसा रखा जाता है जैसे कोई दरिंदा हो, वो मरना अपने लिए बेहतर समझती है। आज भी सर्वे, इंटरनेशनल सर्वे के मुताबिक कबल अज विलादत जब पता चल जाता है कि पेट में बच्ची है तो उसको खत्म कर दिया जाता है। आज इस 1400 साल के अंदर इस्लाम की बुराइयां, जो कि उन्हीं की बुराइयां हैं, वो इस्लाम की बुराइयां दिखाना चाहते हैं। और औरत के लिए हिंदुइज्म में मजहबी तालीम की पाबंदी थी, और हिंदुइज्म जो पढ़ते हैं वो जानते हैं कि औरत का मकाम क्या था। इसको छोड़िए, अब आइए बिलाद अरबिया के अंदर। बिलाद अरबिया के अंदर औरत की हालत क्या थी? औरत की हालत यह थी कि औरत मूजिब नंगो आर थी, और कुरान ने इसका जो नक्शा खींचा इससे बलीग नक्शा कोई खींच ही नहीं सकता। कुरान ये कहता है कि
بلاد عربیہ میں عورت کی حالت یہ تھی, وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَنِ مَثَلًا ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ, کہ جب بیٹی کی پیدائش کی اطلاع دی جاتی تو اس کا چہرہ سیاہ ہو جاتا اور وہ زہر سا گھونٹ لے کے چپ بیٹھ جاتا. يَتَوَارَى مِنَ الْقَوْمِ مِنْ سُوءِ مَا بُشِّرَ بِهِ, وہ اپنی قوم سے چھپا پھرتا تھا کہ اس کو اتنی بری خبر دے دی. اب اس کے سامنے دو راستے تھے, ایوم سکو علی ہون ام یدسہ فی التراب, یا ذلت و خواری اٹھا کر وہ اپنی بیٹی کو اپنے پاس رکھ کے یا زمین میں زندہ درگور کرتے. یہ عورت کی حالت تھی. عورت اتنی گری پڑی چیز تھی, اتنی گری پڑی چیز تھی کہ باپ مر جاتا تو عورت میراث میں بیٹوں کو مل جاتی اور وہ اس کے ساتھ وہ برتاؤ کرتے ماں کے ساتھ جو ایک بیوی کے ساتھ کرتے. یہ عورت کا مقام تھا. اب جب یہ پوری تصویر سامنے آ گئی اور خالق کائنات نے جب انسان کو پیدا کیا اس وقت کا سینریو سامنے آ گیا, اب آئیے اسلام کے احسانات. دنیا بحث میں پڑی ہوئی تھی عورت کیا ہے. سب سے پہلے اسلام نے آ کے بتایا, یا ایوہ الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ, یہ عورت انسان ہے, درندہ اور جانور نہیں. یہ اسلام نے بتایا. پھر اس کے بعد اسلام نے مزید ترقی دی اور کہا کہ پورے قرآن جو قیامت تک کے لیے مقدس کتاب ہے اور قیامت تک کے لیے اس کی حفاظت کی ذمہ داری لی, ہم پوری ایک سورت کا نام سورۃ النساء رکھتے ہیں. یہ عورت کی معراج اس سے بڑی کیا ہو؟ کسی سورت کا نام رجال نہیں رکھا گیا. سورۃ النساء اتنی بڑی سورت ہے, سورہ بقرہ, سورہ آل عمران اور پھر سورۃ النساء, کتنا بڑا اعزاز دیا. پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے کہا کہ تم جس مساوات کی بات کرتے ہو تو ہم بتاتے ہیں, ہم تمہارے خالق کائنات ہیں, ہم تمہیں بتاتے ہیں کہ مساوات کا مطلب کیا ہے. مساوات کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ رنگ پسٹن کو جو ہے بریک شو میں استعمال کر لیں اور بریک شو کو آپ رنگ پسٹن میں استعمال کر لیں, گھڑی کو آپ ٹیوب لائٹ کی جگہ پہ استعمال کر لیں اور ٹیوب لائٹ کی جگہ پر آپ گھڑی کو استعمال کر لیں. دس از پاگل پن. اب اللہ رب العالمین نے کہا کہ مساوات سمجھنا ہے تو سنو, مساوات یہ ہے کہ جب بھی ہم مرد کی بات کریں گے ہم اس کے ساتھ عورت کا تذکرہ کریں گے. من عمل صالحا من ذکر او انثى, ہم حقوق کی بات کریں گے تو انسانیت کی بنیاد پر عورت کو وہ سارے حقوق ملیں گے جو مرد کو ملیں گے, اور حقوق کا تعین بھی ہم کو کرنا ہے کیونکہ یہ مشینری ہم نے بنائی ہے. تم پاگلوں کو تعین نہیں کرنا ہے, تم تو عقل کے اندھے ہو. تو اب اللہ رب العالمین نے مساوات کی تصویر پیش کی اور اللہ رب العالمین نے کہا کہ دیکھو اگر کسی مرد کو قتل کیا گیا تو اس کے نتیجے میں عورت مرد کو قصاصاً قتل کیا جاتا ہے, تو اگر عورت کو قتل کیا چاہے قتل کرنے والا مرد ہو اس کو قصاصاً قتل کیا جائے گا. یہ ہے مساوات. اور مساوات سننا چاہتے ہو تو سنو, اگر کوئی مرد ابراہیم ابن ادہم بننا چاہتا ہے بن سکتا ہے, تو سن لو پھر عورت بھی رابعہ بصریہ بن سکتی ہیں. فاستجاب لهم ربهم انی لا اضیع عمل عامل منکم من ذکر او انثى. اور اگر مساوات کی بات کرتے ہو تو پھر سن لو کہ اگر مرد جنت میں اعلیٰ مقامات حاصل کر سکتا ہے تو عورت بھی جنت میں اعلیٰ مقامات حاصل کر سکتی ہے. ہو سکتا ہے بعض جگہوں پر عورت مردوں سے آگے نکل جائے, جیسے اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ, حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ہماری امہات المؤمنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ ہو گئی مساوات کی تصویر. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے یہ موضوع, چونکہ یہاں جو سمجھانا ہے وہ میرے خیال سے بہت سی چیزیں سمجھ میں آ گئی, گھڑی بھی ڈرا رہی ہے کہ بہت وقت ہو گیا, لیکن با
بات سمجھ لیجئے, میں آخر اس کو کلوز کر دیتا ہوں کہ اسلام نے اس کو معاشی حقوق کیسے دیے, تمدنی حقوق کیسے دیے, معاشرتی حقوق کیسے دیے, سارے حقوق اسلام نے, یہ کسی اور موقع پر عرض کریں گے. اب آپ دیکھیے کہ اسلام نے جب عورت کو ایک قیمتی مقام دیا اور اللہ رب العالمین نے بتلایا کہ عورت کو ہم نے پیدا کس لیے کیا ہے, اب سنیے اللہ رب العالمین کہتے ہیں کہ ہم نے عورت کو پیدا کس لیے کیا ہے, وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهًا وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا, اس عورت کے ذمے لگایا ہے نسل انسانی کی بڑھوتری, اور نسل انسانی کی بڑھوتری اس کو سمجھ لو جیسے امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ ایک درخت وہ ہوتا ہے جو کہ خود رو ہوتا ہے, اس کی شاخیں ادھر جا رہی ہیں, پتے ادھر جا رہے ہیں, کوئی پرواہ نہیں, لیکن اس کائنات کے اس گلشن کا قیمتی پودا ہم نے انسان کو قرار دیا, اشرف المخلوقات بنایا, لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم قرار دیا, تو اس گلشن کا عظیم درخت جب انسان ہے تو اس انسان کی دیکھ ریکھ اس مالی کی طرح کرنی پڑے گی جس طرح کوئی ارمان سے درخت لگاتا ہے, اور اس کی دیکھ ریکھ کرنے کی ذمہ داری گھر کی بنیاد پر ہم نے عورت پہ رکھی. جب ہم نے عورت پہ رکھی اور اس حقیقت کو سب نے مانا ہے, یہی وجہ ہے کہ جب نیپولین کو بولنا پڑا تو وہ کہنے لگا گیو می گڈ مدرز آئی گیو یو گڈ نیشنز, تم مجھے بہترین مائیں دو تو پھر میں ایسے بہترین نسل لے لوں. تو معلوم یہ ہوا کہ بہترین نسل کے لیے بہترین ماں چاہیے, یہی وجہ ہے کہ کہا گیا الام مدرسۃ اذا اعددتها اعددتها طیبا شعب العراق, کہ ماں کی گود ایک مدرسہ ہے, اگر تم نے اس کی صحیح تربیت کر دی, اس کی فکری تعمیر کر دی, اس کی جسمانی تعمیر کر دی, تو معاشرے کے لیے وہ بہترین نسل کے فراہمی کا ذریعہ بن جائے گی. تو اللہ رب العالمین نے عورت کو اس لیے پیدا کیا. اب عورت پہ اتنی بڑی ذمہ داری, تو اتنی بڑی ذمہ داری کے بعد آپ مجھے بتلائیے کہ جو آدمی جتنی بڑی پوسٹ پہ ہوتا ہے اس کو اتنا بڑا پیسفل ماحول چاہیے. ایک روڈ توڑ رہا ہے تو ٹرک بھی جائے, گدھا بھی جائے, گھوڑا بھی جائے, اس کو کوئی پرواہ نہیں, لیکن ایک آدمی اگر غور و خوص کا کام کر رہا ہے 40 دن کے اندر وہ ایک نقطہ قوم کی تعمیر کے لیے اگر نکالتا ہے تو اس کو کہا جاتا ہے کہ میاں آپ کتب خانے میں چلے جائیے, کوئی آواز آپ کے کمرے میں نہیں آئے گی. تو اب قوم کی تعمیر کرنی ہے تو قوم کی تعمیر کرنے کے لیے عورت کو راحت چاہیے, سکون چاہیے. اب راحت اور سکون کے لیے کیا کہا گیا کہ باپ کو محافظ بنا دیا, بیٹے کو محافظ بنا دیا, بھائی کو محافظ بنا دیا, شوہر کو محافظ بنا دیا, گویا کہ عورت کو گھر کی ملکہ بنا کر مالی اعتبار سے بھی مستحکم کیا, معاشی اعتبار سے بھی مستحکم کیا, تمدنی اعتبار سے مستحکم کیا, یہ ایک الگ موضوع ہے اس لیے بہت تفصیل ہو جائے گی, اور قانونی اعتبار سے بھی اس کو مستحکم کیا. اور عورت کے لیے آپ کو ایک مثال سے سمجھا دوں, حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہ نے فتح مکہ کے موقع میں کچھ لوگوں کو امان دی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں وہ حاضر ہوئی کہ میں نے فلاں فلاں کو امان دی ہے اور میرا بھائی کہہ رہا ہے کہ جس کو تم نے امان دی میں اس کا سر قلم کر دوں گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ام ہانی نے جس کو امان دی ہے محمد عربی اس کو امان دیتے ہیں. اس سے بڑی کوئی مثال چاہیے آپ کو؟ اور مشورے کی ضرورت پیش آتی ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام سلمہ سے صلح حدیبیہ کے, اتنا امپورٹنٹ مسئلہ, وہاں خلفائے راشدین موجود ہیں لیکن مشورہ ام سلمہ کا لیا جا رہا ہے اور اس پہ جب عمل کیا جا رہا ہے تو بہت بڑا مسئلہ حل ہوتا ہے. بعض باتیں آدھی لے کر آدھی مار دی, ناقصات العقل ہیں, فلاں ہیں, تمام چیزوں کو, تمام نصوص کو سامنے رکھ کر بیان کرنا پڑتا ہے, ورنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اتحبون ان یکذب اللہ ورسولہ, کیا تم چاہتے ہو کہ تم دین کو اس طرح بیان کرو کہ لوگ جو ہے قرآن اور حدیث اور اللہ کا انکار کرنے بیٹھ جائے, رسول کا انکار کرنے بیٹھ جائے؟ تو اب آپ دیکھیے یہ عورت کا پس منظر ہے, عورت کی ذمہ داریاں. اب اس کے بعد آپ مجھے بتلائیے کہ اس سکون کے لیے سب سے اہم سکون کون سا ہوتا ہے,
اس سکون کا نام ہے ذہنی سکون, نفسیاتی سکون. اور ذہنی سکون کب ملے گا؟ جب اس کو اپنی جان, مال, عصمت, آبرو کے تحفظ کا یقین ہو. لیکن اگر آپ کے پاس دولت ہے, رکھنے کی جگہ نہیں, آپ سکون سے سو سکیں گے؟ لوگ کہتے ہیں کہ مولانا آپ دلیل دیجئے کہ عورت کو قرآن میں کہاں پردے کا حکم دیا. میں یہ کہتا ہوں کہ سب سے پہلے آپ یہ بتلائیے کہ عورت قیمتی چیز ہے یا نہیں. آپ کے نزدیک حیا کی کوئی اہمیت ہے یا نہیں؟ آپ کے نزدیک عفت اور پاکدامنی کی کوئی اہمیت ہے یا نہیں؟ آپ کے نزدیک اگر ان چیزوں کی, ان اقدار کی کوئی اہمیت ہے تو آپ مجھے بتلائیے کہ 500 روپے کے نوٹ کو آپ چھپا کے اپنے بنڈی میں رکھتے ہیں, اس کے لیے قرآن کی کوئی دلیل دیجئے مجھے کہ آپ نے یہ 500 کو نوٹ کس بنیاد پہ آپ نے بنڈی کے اندر رکھا کہ کوئی چوری نہ کر لے. جب اللہ رب العالمین کہہ رہے ہیں کہ مال کی محبت بھی ہم نے تمہارے دل میں رکھی ہے اور تمہارے دل میں عورت کی محبت بھی رکھی ہے, تو مال کے سلسلے میں تو آپ تو اتنے اہمیت رکھتے ہیں کہ بھائی ذرا بتائیے گا کوئی اچھا گارڈ مل جائے, کوئی اچھی کمپنی کا گارڈ ہو, آپ کے ہاں لاکر ہے یا نہیں ہے, اور آپ کون سا بینک اچھا ہے اور کہاں رکھا جائے پیسہ, بڑے پریشان ہو رہے ہیں. تو اللہ نے جہاں مال کی محبت رکھی ہے وہاں اولاد کی محبت رکھی ہے, وہاں بیوی کی محبت رکھی ہے, وہاں عورت کی محبت رکھی ہے, تو اس عورت کو سنبھال کے رکھنا کیوں فطری تقاضا نہیں؟ آپ مجھے بتلائیے کہ مرد کو اللہ رب العالمین نے عورت کا ذمہ دار بنایا, لیکن محبت کے صدقے کے اندر مرد عورت کی بات مانتا ہے. ذرا سوچیے گا, معاشرتی دلیل ہے یہ. محبت کے صدقے میں مرد عورت کی بات مانتا ہے, اس وجہ سے یہ گاڑی چل رہی ہے, ورنہ مرد خود مختار ہے. اب اگر عورت کی حفاظت نہ کی گئی اور عورت کا کانٹیکٹ کہیں اور ہو گیا تو مجھے بتلائیے کہ کیا مرد اس عورت کا خیال کرے گا؟ آپ سب چھوڑیے, آپ دو دوست ہیں اور دو دوستوں میں آپ کو پتہ چل جائے کہ آپ ایک دوست پہ جان نچھاور کریں, وہ کسی اور پر نچھاور ہو رہا ہے, تو آپ مردوں کے اندر وہ دوستی گوارا نہیں کرتے, تو عورت کے اندر کیسے شرکت گوارا کر لیں گے آپ؟ آپ چھوڑیے قرآن کو, حدیث کو, ہم فنڈامنٹلسٹ نہیں, ہم روشن خیال, روشنی میں باتیں کر رہے ہیں. آپ مجھے بتلائیے کہ کیا آپ کا ضمیر گوارا کرے گا کہ آپ محبت کر رہے ہیں بیوی سے, آپ محنت مزدوری کر رہے ہیں بیوی کے لیے, اور بیوی گل چھرڑے اڑا رہی ہے کسی اور سے, ڈینگے ملا رہی ہے کسی اور سے, آزاد خیالی کر رہی ہے کسی اور سے؟ آپ فطری تقاضے کو دیکھیے, اسلام فطرت ہے یا نہیں, آپ خود فیصلہ کر لیجیے, میں کچھ نہیں کہوں گا. پھر اس کے بعد ظاہر سی بات ہے, ایک کامن سینس کی بات ہے کہ ایک قیمتی چیز ہے, اس قیمتی چیز کو آپ چھپائیں گے تو گندی نگاہ نہیں پڑے گی. آپ مسجد میں بیٹھے ہوئے, ہم سب بشمول میرے, کوئی خوبصورت عورت ذرا کٹ کیٹ کے اندر چلی جائے سامنے, سب مڑ کے دیکھیں گے یا نہیں دیکھیں گے؟ یہ بدی ہی چیز ہے, آپ کیسے انکار کر سکتے ہیں؟ میری بڑی پاکیزہ محبت ہے, تم میری بہن ہو, بعد میں بیوی بنتی. کتنے واقعات ہمارے ریکارڈ کے اوپر موجود ہیں, اتنی بڑی داڑھی, عمامہ باندھے ہوئے, لوگوں کی لاکھوں روپے کی امانتیں رکھی ہوئی, عورت سے رابطہ ہوا, 2-3 بچوں کے باپ, داڑھی کٹوائی, راتوں رات بیوی کو بھیجا اور اس کے بعد خود تشریف لے گئے ساری امانتوں کی ایسی تیسی, کیا ہوا؟ اب عورت کو دوش دیا جا رہا ہے اور مرد اپنی حوث کو پورا کر رہے ہیں. آپ مجھے بتلائیے کہ اگر میں آپ کو احترام کر رہا ہوں, اکرام کر رہا ہوں, آپ کو عزت دے رہا ہوں اور شرط یہ لگا رہا ہوں کہ آپ انڈر گارمنٹ لیڈیز استعمال کریں اور لیڈیز کپڑے پہن کے آئیں تو پھر میں آپ کو عزت دوں گا, تو بتائیے یہ مرد کی عزت ہے یا عورت کی عزت ہے؟ یقیناً ایک آدمی کہے گا یہ عزت جو ہے مرد کی نہیں ہے, عورت کی ہے, مرد کی تو تذلیل ہے. تو آپ مجھے بتلائیے کہ آج مغربی معاشرے کے اندر وہ عورت جو ماں کے روپ میں ہے, وہ عورت جو بہن کے روپ میں ہے, وہ عورت جو پھپھی کے روپ میں ہے, وہ عورت جو بیٹی کے روپ میں ہے, اس کی کیا عزت ہے؟ اس عورت کی عزت ہے جو عورت مرد کی شکل کے اندر ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ عورت کو مقام دلانا مقصود نہیں ہے, عورت کی تذلیل کرنا مقصود ہے. اب
एक शोशा छोड़ दिया गया कि इतना बड़ा जुल्म औरतों पे हुआ, इस्लाम ने तो ये कर दिया वो कर दिया। इसके लिए चंद मिसालें उनके पास है। एक मिसाल ये है कि औरत की गवाही आधी रखी गई, औरत की दियत आधी रखी गई, औरत को जो है 4 शादियों की इजाजत नहीं दी गई। दो लफ्जों में बात खत्म करता हूं। मुझे बतलाइए कि आज कोई बड़ी तंजीम का बंदा किसी को मार दे और शेर खान से कहे, शेर खान साहब जाके गवाही में पहचान लीजिए उस कातिल को, अरे नहीं नहीं भाई मैं नहीं जाऊंगा। भाई क्यों नहीं जा रहे? अरे नहीं भाई वो बात डालेगा। इतना बड़ा शेर खान गवाही देने के लिए डर रहा है, तो इस बिचारी नन्ही औरत को, सिन्फे नाजुक को आप करें तन्हा गवाही देने जाए? कॉमन सेंस यूज करेंगे तो समझ में आ जाएगा कि इस्लाम ने इस औरत को टेंशन से निकाला है और औरत को यह कहा है कि तुम एक नहीं दो जाके गवाही दो। जाहिर सी बात है, एक कबीला तुम्हारा होगा, एक कबीला दूसरी औरत का होगा, तो कोई पंगा करते हुए सोचेगा दो कबीलों से लड़ना पड़ेगा। दियत की बात करते हैं कि औरत की आधी दियत रखी, तो आप मुझे बतलाइए यह शोर औरतों को करना चाहिए मर्दों को? अगर किसी आदमी को कत्ल किया गया तो किसासन कत्ल होगा, अगर कत्ले अमद है तो उस सूरत के अंदर, कत्ले खता है तो उस सूरत के अंदर क्या किया जाएगा? दियत दी जाएगी। मर्द को कत्ल किया गया, दियत मिलती है औरत को, और औरत को कत्ल किया गया, दियत मिलती है मर्द को। तो मुझे बतलाइए कि नुकसान औरत का हुआ या मर्द का हुआ है? इस्लाम ने कहा अगर तुम्हारा शोहर मरेगा तुम्हें दियत पूरी मिलेगी, और अगर तुम्हें कोई मारेगा तो तुम्हें शोहर को आधी दियत मिलेगी। तो औरतें चीख रही पागल हो गई, मर्दों को चीखना चाहिए हमको पैसे नहीं मिल रहे। औरतें चीख रही और समझ नहीं, बड़े हम रोशन ख्याल है, ओह इस्लाम ने पागल कर दिया, मीडिया ने पागल करके रख दिया औरतों को, नंगा धड़ंगा फिला रहे और कोशिश कर रहे हैं कि वो माशरा वजूद में आ जाए जिस माशरे को सर पकड़ के वहां के थिंकर्स रो रहे हैं। खेल में कूद में हम भी खेल की इजाजत देते लेकिन हुदूद के अंदर। आप मुझे बतलाइए कि वो कह रहे हैं कि भाई औरतों को 4 शादियों की इजाजत नहीं देगी। अच्छा आप मुझे बतलाइए कि एक मर्द औरत का मत्था खराब कर देता है, अब 4 मर्द होंगे, वो कह रहे मुझे जो है आज बघारे बैगन खाना है, वो कह रहा मुझे कद्दू खाना है, वो कह रहा टिंडे खाने, औरत पागल होगी कि नहीं होगी? अरे तुमने मेरे बच्चे को कपड़े में, वो कह रहे तुमने मेरे बच्चे को कपड़े में, वो कह रहे मेरे बच्चे को कपड़े, पागल नहीं हो जाएगी? औरतें पागल हैं, उनको पागल बनाया जा रहा है। दूसरी बात यह कि इस बात की क्या श्योरिटी कि अगर आपने 4 शोहर रख लिए तो ये बच्चा किस शोहर का है? कटोरा तो एक ही है ना। इस्लाम के यहां नस्ल की हिफाजत की बड़ी अहमियत है, तो ये पागलपन की बातों में उनको पागल बना दिया गया। और वो समझ रही है कि ये जो पागल, जो जमाने के पागल चले आए, 1500 साल तक उजड़ गंवार थे, पेरिस का हाल लियारी जैसा था, और वो जो आज हमको सिखा रहे हैं मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो 1400 साल बाद, क्या 1400 साल पहले बातें कर गए, वो समझ में नहीं आ रही। वजह क्या है कि निसाबे तालीम हमने कोई और पढ़ा है, हमने तरबियत कहीं और पाई है, हमने दूध डिब्बे का पिया है अंग्रेजों के डिब्बे का, इसलिए अकल नहीं आ रही। हमने किताबें उन मगरबी मुफक्कीन की पढ़ी है जो इस्लाम के दुश्मन है। अब ये तो हो गया सारा मामला कि औरतों पर जुल्म हो रहा है या नहीं हो रहा। अब आइए पर्दा न होने के नतीजे में औरतों को क्या नुकसान हो रहा है। मेरे पास पूरा एक सर्वे है, एक एक वक्त चूंकि बहुत हो गया मुझे माफ कर दीजिएगा, लेकिन क्या करूं ईमान की हिफाजत का मसला है, तो आज माफ कर दिएगा, आइंदा थोड़ी एहतियात करूंगा, ज्यादा लंबी बात नहीं करूंगा। लेकिन मैंने बहुत अपने आप को समेटा है क्योंकि कुरान की एक एक आयत इधर खुल रही है, इधर खुल रही है, इधर खुल रही है, कहां कहां से क्या क्या बताऊं मैं आप। लेकिन बात समझ लीजिए कि आप मुझे बतलाइए कि सर्वे छपा है, सिर्फ 10% यूरोप के माशरे में बच्चे ऐसे हैं जिनको वालदेन दोनों की सरपरस्ती मिली हुई। आप मुझे बतलाइए वो पौधा तैयार कैसे होगा जिसका कोई रखवाला ना हो। और आप हैरान हो जाएंगे कि नाबालिग बच्चियां माएं बनने की तैयारी कर रही हैं, वक्त से पहले बालिग हो रही हैं। 95% नाजायज औलादे। सब छोड़िए, एक मिसाल देता हूं,
इंसान का बुनियादी मसला क्या है? रोटी, कपड़ा, मकान। बहुत सी तंजीमों के भी ये जो है नारे हैं, रोटी भी ले ली, कपड़ा भी ले लिया, मकान भी ले लिया, नंगा कर दिया, फिर भी रोटी, कपड़ा, मकान देंगे अपने को। अच्छा, अब आप देखिए, और तीसरा तकादा है जिंसी ख्वाहिश। स्वीडन एक मुल्क है दुनिया के अंदर, हमारे पाकिस्तान में बजट बनता है इस बारे में कि भाई हम अपने कर्जे कैसे चुकाएंगे और अपने खर्चे कैसे पूरे करेंगे। स्वीडन का बजट बनता है हर साल कि हमारे पास जो इतनी दौलत है हम इसको खपाएंगे कहां। और फी बंदा 20,000 रुपए, बहुत पहले की रिपोर्ट है, 20,000 रुपए पाकिस्तानी उसको महाना खर्चे भी मिलते हैं अगर रोजगार ना हो। रिहाइश भी दी जाती है, खाने का भी इंतजाम किया जाता है, और मेडिकल भी फ्री है। इस हद तक फ्री है कि 1,00,000 रुपए से लेकर 1,00,000 रुपए का खर्चा सरकार देगी। और जिंसी आजादी का आलम यह है कि जहां जिस वक्त जिससे अंडरस्टैंडिंग हो जाए कर लीजिए, कोई हर्ज की बात नहीं। ये तो एक आम बात हो गई। तो इतने पुरसुकून माशरे के अंदर फिर तो तजिया निगार को चाहिए कि वो रिपोर्ट पेश करे कि भाई तमाम घर सुकून में है, तमाम लोग इत्मीनान के अंदर है, कोई परेशानी नहीं है। सर्वे के मुताबिक 70% वहां तलाक का रेशो है, यानी गोया के 100 मकान में 70 मकान उजड़ गए। हर 10 मिनट के ऊपर रैप होता है जबरन। खुदकुशी का रेशो सबसे ज्यादा है। वजह क्या है? वजह यह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हुदूद रखे हैं, उन हुदूद को अगर पामाल किया जाएगा तो लड़की भी खूब से खूबतर की तलाश में लगी हुई है, लड़का भी खूब से खूबतर की तलाश के, मोहब्बतें नाकाम हो रही, वफादारियां नहीं। आज यहां बाहों में झूल रही तो कल वहां बाहों में झूल, तो उसका नतीजा यह हो रहा है कि मोहब्बत में नाकामी, खुदकुशी कर ली। अब आप मुझे बताइए, माशरा आपको पसंद तो वेलकम, आप ले आइए, हम सब सलूट करेंगे, सारे जुमे में जितने नमाजी आए आपको ताश बनाएंगे, हजरत आप रोशन ख्याली ले आए। और अगर आप वो माशरा लेके आना चाहते हैं जहां मां अपने बच्चे को एक एक लम्हे निगाह में रखती है और ये बतलाती है कि देखो तुम किस खानदान से वाबस्ता हो, तुम्हारे ऊपर क्या जिम्मेदारी है, खालिक कायनात ने तुम्हारे ऊपर क्या जिम्मेदारी रखी है, तुम्हें इस दुनिया में किस लिए भेजा गया है, तुम्हें इस जिम्मेदारी को कैसे निभाना है, तुम्हें अपने पड़ोसियों के हुकूक का कैसे ख्याल करना है, तुम्हें अपने महल्ले के हुकूक का कैसे ख्याल करना है, तुम्हें अपने दादी के हुकूक का कैसा ख्याल करना है, तुम्हें अपने नानी के हुकूक का कैसा ख्याल करना है, तुम्हें अपने माँ के हुकूक का कैसा ख्याल करना है। तो फिर उस मां को अगर तलाश करना है तो जाइए उस जमाने के अंदर, देखिए कि खलीज बंगाल से बहर अटलांटिक तक हम हुक्मरान थे। उस मां को तलाश कीजिए जो शौकत अली मोहम्मद अली जौहर की मां थी, जो इस कराची के अंदर आकर शौकत अली मोहम्मद अली जौहर को कहा था कि मेरे बेटो अगर तुमने मगरबी इस्तेमार की गुलामी कबूल की तो मेरे ये नातवा हाथ, मेरे इस हाथ से तुम्हारे गलों को काट डाला जाएगा। लेकिन अगर वो मां नहीं चाहिए तो फिर ऐसी माएं भी हमारे पास हैं कि जिनको ये पता नहीं कि ये बेटा इस शोहर का या इस शोहर का। डीएनए टेस्ट टीवी के ऊपर डीएनए टेस्ट हो रहा है, 4-7 आदमी बैठे हुए, वो कह रहे ये मेरी, ये जो ना इसकी बेटी, ये इसका बेटा है। उन्होंने कहा नहीं नहीं, मैं इसके तो सबसे ताला डीएनए टेस्ट, नहीं इसकी नहीं, इसकी शर्म की इंतहा। इंसानियत की इससे ज्यादा कोई तजलील है? अगर ये तजलील आपको चाहिए तो ले आइए पाकिस्तान के। लेकिन जब तक गयूर मुसलमान उलमा तलबा मौजूद हैं उस वक्त तक ये आपकी गलतफहमी और गलत मुरादी पूरी नहीं होगी। हां, हमारी लाशों पे लाना चाहते हैं ये दरिंदगी, औरत की रुसवाई, हमारी माओ बेटों की रुसवाई, तो फिर लाशें पहले होंगी बाद में आपके अरमान होंगे। लेकिन ये भी बस समझिएगा कि आप फौलाद के हैं और हम प्लास्टिक के, आप आसमान से उतरे हुए हम गटर से आए हैं, यह आपकी गलत फहमी। हमको वो तमाम हुकूक हासिल हैं जो एक आजाद इंसान को किसी आजाद रियासत में हासिल होते हैं, और हम मुल्क के इतने ही वफादार, शायद उससे कहीं ज्यादा वफादार, जिस वफादारी का आप दावा करते हैं। और हम
अमन के पैगंबर हैं, और हमारे पास जो दावत है वो अमन की दावत है, हमारे पास जो पैगाम है वो मोहब्बत का पैगाम है, हमारे पास वो जो पैगाम है उस पैगाम को कुरान ने कहा है फलनुहयन्नहु हयातन तय्यबा, पाकीजा जिंदगी, पीसफुल लाइफ, मिसाली जिंदगी वो हमारे पास है। और आप जिस जिंदगी की दावत दे रहे हैं, कुरान ये कह रहा है मन अअरज़ अन ज़िक्री फइन्न लहु मईशतन दनका, जो मेरे कुरान से मेरे अहकामात से एराज करेगा तो याद रखे ये अल्लाह का फैसला है, जिसने अम्मा को हव्वा को पैदा किया, हजरत आदम को पैदा किया, और जिसने इबलीस को दुश्मन बनाया, और जिसने हर चीज खोल खोल के कुरान में बयान कर दी, उस अल्लाह का यह ऐलान है। वो फरमाते हैं तुम्हें ऐसी जिंदगी दे देंगे कि तुम बैठे हुए तो फूल पे होगे लेकिन अंगारों पे लौट रहे होगे। और अगर वो माए चाहिए तो वो माए बहुत ज्यादा मुख्तलिफ घरों के अंदर हैं, जो माए बेटा गाड़ी चलाते हुए झूल जाता है तो माँ कहती है बेटा जरा कम पिया करो, वो माए भी बहुत हैं लेकिन वो दरिंदी हैं, वो ना अपने बेटे की वफादार है ना अपने शोहर की वफादार। फैसला आपके हाथ में है, और पर्दा ये इफ्फत का जामिन है, पर्दा ये अमन का जामिन है, पर्दा ये पीसफुल लाइफ का जामिन है, पर्दा उस मसावात का जामिन है जो कुदरती मसावात है। अब हमारे आपके इख्तियार में है, दरिंदे बन के जिए या जो है इंसान बन के जिए, ये फैसला आपके हवाले किया मैंने। और आखिरी बात अप्रैल फूल के हवाले से, बहुत से लोग बड़ी खुशियां मना रहे हैं, उसके लिए सिर्फ एक पैगाम ये है कि जब अंदलुस का हमारा सुकूत हुआ है और मुसलमानों को रुस्वा करने की इंतहा का फैसला किया गया, तो जहाज में भरकर बादशाह ने समंदर के अंदर मुसलमानों को गर्क कर दिया था, उस दिन यकुम अप्रैल था, अप्रैल फूल उसकी याद में मनाया जाता है। और दूसरे नंबर पर झूठ बोलकर खुश होते हैं तो झूठ बोलने वाले सुन लें, लानतुल्लाही अलल काज़िबीन, अल्लाह की फिटकार है उन लोगों पर जो झूठ बोलते हैं। तो सोच लें कि हम फिटकार के बावजूद खुश हो रहे हैं, फैसला आपके हाथ में, फितरत के करीब आ जाइए तो बातें समझ में आ जाएंगी। और मैं एक बात और करके ख़त्म करता हूँ, तारीख के हरूफ के अंदर लिखी हुई है, इस्लामी तारीख इससे खाली है और मगरबी तारीख इससे भरी हुई है, इसलिए ये पेश करते हैं, मुझे कोई हया नहीं आ रही। न्यूयॉर्क के अंदर 1907 के अंदर, और इसी तरीके से 1908 के अंदर न्यूयॉर्क के अंदर कपड़े की फैक्ट्री की और सुई की फैक्ट्री की ख्वातीन ने एहतजाज किया था, और बाकायदा हुकूमती सरपरस्ती के अंदर उन औरतों को जूते मारे गए, उनके बाल घसीटे गए, घोड़ों से रौंदा गया, उनको जमीन पर बिछाया गया और उनके ऊपर फौजियों को गुजारा गया, उनको कैदों बंद की सहूबतें बर्दाश्त करवाई गई। ये अभी एक सदी नहीं गुजरी, तो वही बेचारे उनके ही पेट में दर्द हो रहा है जिनके माथे के ऊपर ये काला दाग लगा हुआ है कि औरतों को हुकूक दिलवाने का और औरतों की आजादी का दिन मनाने का उन्हीं को ख्याल आ रहा है। खाली के कायदात ने ये फैसले तो इंसान की पैदाइश के वक्त ही कर दिए थे, लिहाजा खुदा के वास्ते पागलों के कॉलम मत पढ़िए, पागलों की टॉक शो मत देखिए। मैं बड़ी इत्मीनान के साथ कह रहा हूं ये पागलपन है, पागलों की। अब कोई पागल खड़े होकर कहे भाई मैं आपको लॉजिक देता हूं कि आप अपने बच्चे को ज़िबह कर दीजिए, आप करेंगे? चाहे वो कितने बड़े सूट के अंदर बैठा हुआ हो, सोने का ताज लगाया हुआ, आलीशान कुर्सी बैठा हो, उससे कहे मियां खुदा के वास्ते पागल खाने में जमा करवाओ, हमारे बेटों की जिंदगी बर्बाद कर रहा है। तो इसी तरीके से जो इस्लाम का मजाक उड़ा रहे हैं, खुदा के वास्ते उनके बारे में आप बदगुमान हो जाइए, और अपने लंगड़े लूले मौलवी, लंगड़े लूले दीनदार, तो आप सबसे पहले तो आप ये रजा अपने लिए तो मैयार क्या है भाई, हम तो कमजोर हैं, अल्लाह तो नुक्ता नवाज है, माफ कर देगा। और मौलवी के लिए भाई मौलवी साहब तो फरिश्ता होना चाहिए, भाई मौलवी तो बेचारा यही इंसान है और 1400 साल वाला मौलवी है। तो मौलवियों की कमजोरियों के बावजूद ऐसा नहीं है कि सारे मौलवी गधे हैं, सारे दीनदार गधे हैं, कमजोरियां इसलिए कि वो बशर है। और जो बात हमदर्दी से कह रहे हैं खुदा के वास्ते, उस बात को समझिए।